मित्रों, जिस महिला को पूरे मोहल्ले की खबर होती है कि किसके घर में किसकी बिटिया किसके साथ भाग गई, किसके लड़के की जॉब छूट गई, जिसको हर बात की खबर होती है कि आपको कब छींक आई, आपने कब खांसा, आपकी फोर व्हीलर कब निकली, टू व्हीलर कब निकली, वो भी महिला ये डायलॉग मारती है भाई कि हमें तो बस अपने काम से काम रहता है भैया, हम दूसरे के पचड़े में नहीं पड़ते हैं।